Hello students, welcome to computer class. I am your teacher Nitesh Kumar. So this is our video for class 9. Today we read your unit number 3. I know I already give you a video for unit number 3, but that's not for your class. So this is a perfect for you. So today we read unit number 3, chapter name word processing. So we read the basic level for this one. First of all, we know what is the introduction. Word processing is an application software. As we all know, word processing is an application software. Except of all the operating system, all the software which we use in our PC is known as application software. Is a Paint is a application software, Word is a application software, PowerPoint is a application software, everyone is an application. So now we move forward. It is also known as MS Word software. MS Word software, why? MS Word is a example of word processing. As we all know, we are using so many type of word processing software in our daily life, or so many other people are using in other word processing software. For example, the Apple Words, WordPad, NotPad, all are the word processing softwares. We are using MS Word. In India, actually, MS Word is so popular. In other countries, they are using something different. In US, the MS Word is very popular, but in the other country, it's not the same. But why we use the MS Word? Used to create later document for meeting. We are use the MS Word for creating the letters, writing the letters, or for a documents, creating documents. Why we create the documents? For meetings, office. It's come with the office package. ये किसके साथ आता है? Office package के साथ. It improve the presentation of our word. What is the meaning of this one? ये हमारे word के performance को बढ़ा देता है. क्यों? Because we want to impress the our viewer with the help of our word, then we need the MS Word application. Okay, this word application help us to improve our performance in front of our viewers. Okay, now we move forward. So this is the syllabus today which we have to read in this chapter. We read how to start the Microsoft Word 2010, okay, and complete a document window, cursor and mouse pointer, okay, creating, saving, open, text selection, editing the document. There is so many which we have to read today. Spelling check and grammar, okay, applying commands, font style, header, footer, okay, text format. So there is so many which we have to read today. Bullets, this is the another part of your syllabus. There is a 17 session in this chapter. So we read this chapter. I think we have to read this chapter in 3 videos. I can't think this is possible in one video. So we have to read this chapter in 3 videos. So this is our first video for this chapter. Now we move forward. First one, how to start Windows 7. Sorry, how to start MS Word in Windows 7. This is the logo. Remember one thing. Remember this logo. When you want the MS Word, you have to remember this logo, because sometime some people already change the name of MS Word in his computer. जैसे मैंने भी अपने computer में MS Word का नाम change करके रखा है, ठीक है? बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं. तो आप उस समय अगर आप दूसरे computer में काम कर रहे हो, तो आपको ये logo पहचान में रखना होगा. ये logo नहीं change होता, नाम change हो सकता है, logo change नहीं होगा. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं. How to start MS Word in Windows 7? First, click on start button. As you all know, where we have the start button on this corner. Click on all program. After clicking the start button, we have the all program option. Find and select Microsoft Office. जब हम all program को दबाते हैं तो एक new list खुलता है जहाँ पे हम लोग Microsoft Office को हमको ढूंढना है, ठीक है? हमको MS Word को नहीं ढूंढना, पहले हम लोग ढूंढना है Microsoft Office को, okay? Then click on the Microsoft Office and then we have one more list. एक और list आएगा जिसमें Office package के साथ आने वाले सारे softwares होंगे. For example, वहाँ PowerPoint होगा, Access होगा, MS Excel होगा,
और भी बहुत सारे होंगे वहाँ पर, जैसे कि विंडोज़ व्यूअर होगा, विंडो मीडिया पे मीडिया में प्लेयर होगा, फलाना बहुत सारे होंगे। सो वी हैव टू क्लिक एम एस वर्ड एट देयर, तो हम लोग वहाँ पे क्या दबाएंगे, एम एस वर्ड को। चलिए अब एम एस वर्ड को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कैसे वो होता है। हम लोगों ने स्टार्टिंग सीख लिया है, चलिए अब देखते हैं न्यू पेज वगैरह किस तरह से आएंगे और हम लोग वहाँ पे वह कैसे कर पाएंगे। सो लेट्स वॉच द एम एस वर्ड। वन मोर थिंग, अभी आपने देखा कि मैंने उस लोगो को क्लिक किया और मैं यहाँ डायरेक्ट एम एस वर्ड में पहुँच गया। ये कैसे पॉसिबल हुआ, तो ये चीज़ भी हम लोग सीखेंगे, लेकिन पहले मैं आपको शॉर्टकट में एक बार उसे बता दूँ, फिर हम लोग डिटेल में भी उससे सीखेंगे। पहले मैं एक शॉर्टकट में आपको बता दूँ, उसके लिए आपको कोई भी पिक्चर लेना है या फिर कुछ भी लिख लेना है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कुछ भी लिख लेता हूँ, मैंने यहाँ पे लिख दिया है एप्पल। चलिए आपके लिए थोड़ा साइज बड़ा कर देते हैं। ओके, नाउ यू सी आई एम इंक्रीज द साइज ऑफ दिस वन। सो फॉर डूइंग एनी टाइप ऑफ वर्क इन एम एस वर्ड यू हैव टू सेलेक्ट दिस वन, उसको सेलेक्ट कर लेना है। पहले लिखना है, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू राइट दिस वन एंड देन यू हैव टू सेलेक्ट दिस वन, देन गो इन अ इंसर्ट टैब। वेयर वी हैव टू गो, वी हैव टू गो इन इंसर्ट टैब। मैं इंसर्ट टैब में गया हूँ एंड देन चूज द हाइपर लिंक, चूज हाइपर लिंक। ओके, हम लोग किसको चूज करेंगे, हाइपर लिंक को, कहाँ पे, इंसर्ट टैब में। मैं इस चीज़ को आपको फिर से एक बार बताऊंगा, आज भी मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि मैंने अभी इसे कर किया था उसे पावर पॉइंट से यहाँ आने के लिए। सो हम लोग कहाँ जाएंगे, हाइपर लिंक में। इसका एक शॉर्टकट भी है, कंट्रोल प्लस के। अगर मैंने टेक्स्ट को सेलेक्ट किया हुआ है और मैं कंट्रोल प्लस के दबाता हूँ तो भी ये विंडो खुल जाएगा जहाँ पर लिखा होगा इंसर्ट हाइपर लिंक, या फिर मैं इसको सेलेक्ट करके यहाँ हाइपर लिंक में जाता हूँ जो कि इंसर्ट टैब में है तो भी ये खुल जाएगा। अब क्या है, यहाँ पर मैं किसी को भी चूज़ कर लेता हूँ, जैसे मैं इसको चूज़ करना चाहता हूँ, यहाँ पर एक पिक्चर होना चाहिए, मैं उसे चूज़ करूँगा। हाँ, ये बात, दिस पिक्चर, मैंने इस पिक्चर को चूज़ कर लिया है और ओके दबाते हैं। तो मैंने उस पिक्चर को क्यों चूज़ किया, और हाइपरलिंक होता क्या है। हाइपरलिंक एक्चुअली अ टाइप ऑफ ब्रिज, वो एक ब्रिज के जैसा है जो एक वर्ड से हमको दूसरे जगह पर जंप करा देता है या वहाँ पहुँचा देता है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग हाइपरलिंक को समझेंगे। और उसको हमने सेलेक्ट क्यों किया, क्योंकि यहाँ से हमको कहीं तो जाना है, जैसे कि उस बटन को हम लोग दबाए थे तो यहाँ आए थे, तो उस बटन के लिए मैंने इसको सेलेक्ट करके रखा था, एप्पल वर्ड्स को, ठीक है। और इस बटन को यानी कि इस एप्पल को दबा के मैं जहाँ जाऊँगा उसको भी मैंने सेलेक्ट किया है अभी, कि अगर मैं इस एप्पल को दबाऊँगा कहीं तो जाना होगा, उस जगह को तो सेलेक्ट करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल आप घर से कहीं जाने के लिए निकलते तो आपको ये पता होता है कहाँ जाना है, तो इसके लिए वो सेलेक्ट करके रखना जरूरी है। तो अब चलिए देखते हैं हम जा पा रहे हैं या नहीं। तो फॉर दिस वन देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कंट्रोल प्लस क्लिक ऑफ फॉलोइंग लिंक। ओके, आपको कंट्रोल दबा के रखना है कीबोर्ड से, ठीक है। पहले देखिए मैं यहाँ जाता हूँ, कुछ दिख रहा है, आपका कर्सर नॉर्मल है, ठीक है, बिल्कुल आई के जैसा है ना। व्हेन वी क्लिक द कंट्रोल बटन, नाउ यू सी इट्स कम्स विद अ हैंड शेप। अब ये हैंड शेप का हो गया, मैं इसको दबाऊंगा, वो पिक्चर खुल गया, यही था विंडोज 10 ही लिखा हुआ था वहाँ पे, है ना। सो दिस इज द वर्क ऑफ हाइपर लिंक। चलिए तो ये भी हमें करना नहीं है, हटाते हैं, आगे बढ़ते हैं। नाउ हाउ टू टेक अ न्यू पेज, फर्स्ट टॉपिक इज हाउ टू टेक अ न्यू पेज। फॉर टेकिंग अ न्यू पेज यू हैव टू गो इन फाइल बटन, हम लोग को फाइल बटन में जाना है एंड न्यू पे क्लिक करना है। मैंने न्यू पे क्लिक किया, वेन वी क्लिक ऑन द न्यू, हम लोग के पास बहुत सारे टेम्पलेट्स बने हुए मिल जाते हैं, बट वी हैव टू टेक अ ब्लैंक पेज, हम लोग को एक ब्लैंक पेज लेना है, और भी हम लोग इन सबको भी ले सकते हैं लेकिन हमको एक ब्लैंक पेज लेना है। प्लस आई एम टेकिंग अ ब्लैंक पेज, ब्लैंक पेज आ गया हमारा, दिस इज अ ब्लैंक पेज, वो एप्पल वर्ड्स था लिखा हुआ था, यहाँ देखिए डॉक्यूमेंट्स वर्ड लिखा हुआ, यानी कि ये ब्लैंक पेज है। आप पेज मार्जिन अपना सेट कर सकते हैं जैसे मैंने अभी किया है। चलिए अब इसमें कुछ लिखते हैं, जैसे कि मैं लिखता हूँ दिस इज द वीडियो फॉर क्लास 9, आई एम इंक्रीजिंग द साइज ऑफ दिस वन फॉर यू, साइज बढ़ा कर देते हैं, आप सबको दिख रहा होगा अच्छी तरह से।
this is the video for class 9 where we read unit 3 from your book और यूनिट 3 का चैप्टर नेम क्या है वर्ड प्रोसेसिंग होता क्या है इट इज एन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है व्हाई वी यूज इट फॉर राइटिंग आवर टेक्स्ट बुक नाउ आफ्टर राइटिंग द टेक्स्ट हाउ कैन वी सेव दिस प्रोग्राम सो दो आवर नेक्स्ट टॉपिक इज हाउ टू सेव दिस वर्ड सो फॉर सेविंग दिस वन we also have the shortcut at here on the quick access toolbar we also have to use the control plus s from the keyboard and we also use the file button and click on save option so remember one thing when you save anything first time agar hum first time save kar rahe hain kisi ko to hum save aur save as dono use kar sakte hain for example main abhi save use kar raha hu click karta hu theek hai and after clicking on the save चूज योर लोकेशन कहाँ आपको सेव करना है सो मैं एक लोकेशन चूज कर लेता हूँ फॉर एग्जाम्पल आई एम चूजिंग माई डॉक्यूमेंट मैंने डॉक्यूमेंट चूज किया है देन गिव अ नेम बाई डिफॉल्ट फर्स्ट लाइन को ये नेम ले लेता है लेकिन हम लोग यहाँ पे कोई दूसरा नाम डाल देते हैं जैसे मैं यहाँ दे देता हूँ क्लास 9 ओके एंड देन वन मोर रिमेंबर वन मोर थिंग हमने किसको क्लिक किया था वी हैव टू क्लिक ऑन सेव और विंडो क्या खुला है सेव एज का विंडो किसका खुला है सेव एज का क्लिक ऑन सेव बटन एंड नाउ यू सी आवर वर्क इज सेव हमारा वर्क सेव हो गया है ठीक है देखिए यहाँ पे क्लास 9 लिखा हुआ है ना सो दैट मीन्स आवर वर्क इज सेव तो ये हमारा काम सेव हो चुका है अब हम लोग फिर से एक बार इसमें कुछ चेंजेस करते हैं फॉर एग्जांपल मैं नीचे का लाइन डिलीट कर देता हूँ मैंने बैक स्पेस यूज करके नीचे का लाइन को हटा दिया है ठीक है अब मैं फिर से इसमें जाता हूँ या फिर मैं इसको बंद करने की कोशिश करता हूँ लुक ये कह रहा है कि आपका फाइल सेव नहीं है यू वांट टू सेव द चेंज जो चेंज हुआ है उसको सेव करना चाहते हैं अगर यस देन सेव दबाना है नहीं करना है उसको बिना सेव किए जो अभी हटाए हैं उसको हमको सेव नहीं करना ठीक है जो अभी नया है उसी के साथ रख देना ठीक है तो जो पुराना था उसी के साथ रख देना देन डोंट सेव और अगर हमको कुछ भी नहीं करना है देन कैंसिल हमको अभी और लिखना है देन कैंसिल अब हम इसमें और भी कुछ ऐड कर सकते हैं तो मैंने यहाँ पे कुछ और ऐड कर दिया है ऐड मतलब हम लोग यहाँ पे अंडू किए हैं फिलहाल अंडू के लिए भी आपको पता ही है क्या करना होता है कंट्रोल प्लस जेड एंड व्हाट इज द यूज ऑफ रीडू रिपीट द वर्क ऑफ अंडू अंडू के वर्क को रिपीट करने के लिए हम लोग रीडू यूज करते हैं देखिए चला गया फिर से कंट्रोल जेड दबाएंगे ये अंडू हो गया कंट्रोल वाई दबाएंगे रीडू हो गया और ये यहाँ पे ऐसे ऊपर में भी आपका क्विक एक्सेस टूल बार में भी दिया हुआ है फॉर अंडू कंट्रोल प्लस जेड एज यू सी एंड रीडू कंट्रोल प्लस आई नाउ अगेन फॉर सेविंग दिस वर्क जो भी हम लोग चेंजेस किए उसको सेव करने के लिए हम लोग क्लिक करेंगे सेव बटन नाउ मैं इसे बंद कर देता हूँ चलिए मैंने इसे बंद कर दिया आई एम क्लोजिंग दिस वन ठीक है अब हाउ व्हेन यू क्लोज दिस वन तो हम उसको वापस से स्टार्ट कैसे करेंगे खोलेंगे कैसे तो खोलने के लिए ओपन में जाना है तो ओपन कहाँ मिलेगा वी हैव टू क्लिक ऑन फाइल बटन फाइल में क्लिक किए ओपन बटन में जाना है ओपन में गए बाय डिफॉल्ट वो आपको फर्स्ट में मिल जाता है लेकिन अगर नहीं मिलता यहाँ तो अगर हमको यहाँ पर ये नहीं मिलता तो हम लोग नीचे की ओर जाते हैं ठीक है या फिर यहाँ पे कंप्यूटर में चले जाइए ठीक है ब्राउज कर लेंगे अगर हम कंप्यूटर में जाते हैं यहाँ भी नहीं मिलता हम ब्राउज कर लेते हैं हमको मान लीजिए मुझे नहीं याद है कि माई डॉक्यूमेंट है यहाँ पर ठीक है तो मैं ब्राउज कर लूँगा ब्राउज करने के बाद मैं डॉक्यूमेंट में चला जाऊंगा ठीक है
और यहीं पे हमने रखा था क्लास के नाम से, मैंने उसको सर्च कर लेना है, मिल गया क्लास 9 एंड देन क्लिक ऑन ओपन, ठीक है ये खुल गया। सो दिस इज द वे हाउ कैन वी ओपन अ वर्क। नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज हाउ टू सेलेक्ट अ वर्ड। तो एक वर्ड को कैसे सेलेक्ट करते हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्लिकिंग वाइज सीखेंगे। फॉर सेलेक्टिंग वन वर्ड क्लिक 2 times क्विकली। एक वर्ड को सेलेक्ट करने के लिए 2 बार दबाएंगे। एक पैराग्राफ को, फॉर सेलेक्टिंग अ पैराग्राफ क्लिक 3 times 1, 2, 3। नाउ यू सी इट सेलेक्टेड द होल पैराग्राफ। एंड इफ यू डोंट वांट टू डू दिस टाइप ऑफ थिंग देन सिंपली क्लिक द लास्ट लाइन। लास्ट लाइन जो भी मतलब या फिर जो भी लाइन के लास्ट में आपको क्लिक करना है, होल्ड योर लेफ्ट माउस बटन, लेफ्ट माउस बटन को दबाए रखना है एंड रोल ऑन योर लाइन, उस लाइन पर रोल करना, ठीक है। तो ये फिर से सेलेक्ट हो गया, आप देख रहे हैं। अब आपको ये भी नहीं करना है, मान लीजिए मुझे कीबोर्ड यूज करना है। सो अपना शिफ्ट बटन, होल्ड योर शिफ्ट बटन, शिफ्ट बटन को दबाए रखना है। और अगर आपको पूरा लाइन सेलेक्ट करना है देन स्पेशल बटन इज ऑल्सो अवेलेबल इन योर कीबोर्ड नोन एज होम बटन। शिफ्ट बटन दबाए रखेंगे और होम को दबा देंगे, सेलेक्ट हो गया। उसके ऊपर वाले लाइन को सेलेक्ट करना है, वेन यू वॉन्ट टू सेलेक्ट द अपर वन देन आपको शिफ्ट बटन दबाए रखना, छोड़ना नहीं है एंड क्लिक ऑन द अपर एरो, अपर एरो, अपर एरो। मान लीजिए एक एक्स्ट्रा हो गया, हमको 3 ही लाइन करने थे, देन वन मोर टाइम लोअर एरो, नाउ इट्स ओनली 3 लाइन। सो दिस इज द वे हाउ कैन वी सेलेक्ट अ टेक्स्ट। ओके, नाउ व्हेन आई एम सेलेक्टिंग द टेक्स्ट, उसके बाद कुछ कलर वगैरह दे देते हैं इसे, कुछ डिजाइन कलर सेलेक्ट किए, कुछ काम तो करके जाना पड़ेगा। और ये कलर देना, फॉन्ट देना, स्टाइल देना, ये सब भी हम लोग नेक्स्ट क्लास में सीखेंगे। सो दिस इज द इनफ फॉर दिस वीडियो। द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस वीडियो, हाउ कैन वी एग्जिट फ्रॉम द एमएस वर्ड, एमएस वर्ड से बाहर कैसे निकलेंगे। सो देयर इज ऑल्सो 2 ways टू हाउ टू एग्जिट फ्रॉम द एमएस वर्ड। फर्स्ट क्लिक हियर, क्रॉस बटन पे दबा देना है, ये बंद हो जाएगा। अगर आपको वो नहीं करना है, हम फाइल में जाएंगे, यहाँ पे क्लोज दिया हुआ है, ओके क्लिक ऑन क्लोज, फाइल में जाके क्लोज बटन दिया हुआ है, क्लिक ऑन क्लोज। नाउ अगेन वी हैव द सेम ऑप्शन, जो चेंजेस किए हैं क्या उसको सेव करना चाहते हैं, यस करना चाहते हैं, देन वो बंद हो गया। क्लास 9 के नाम से था, अभी एप्पल वाला खुल गया है। सो दिस इज द वीडियो फॉर चैप्टर नंबर यूनिट 3। दिस इज द फर्स्ट वीडियो आई थिंक, एंड आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड व्हाट आई एम टॉकिंग यू एंड व्हाट आई वांट टू टीच यू। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस।